हेलो भाइयों, कैसे हैं आप लोग। आज फिर हम एक नई वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आज हम आपको बताएंगे KFC की हैनी फैनी मशीन के बारे में। ये KFC में ब्रोस्टेड होता है चिकन इसके अंदर। और ये हैनी फैनी कंपनी की वेलोसिटी सीरीज़ की मशीन है। तो आज मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। इसमें प्रॉब्लम हो रही है, जो ऑयल है हमारा फ़िल्टर नहीं हो रहा है। ऑयल फ़िल्टर यानी कि जो ऑयल है नीचे हमारे पैन में वो ऊपर नहीं चढ़ रहा है इसमें। तो आज मैं इसके बारे में बताऊंगा। वीडियो आप पूरी देखेगा जिससे कि आपको समझ में आएगा। और अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट है हमारी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आपको हमारे चैनल पे इसी तरह की वीडियो मिलेंगी जो KFC रेस्टोरेंट से जुड़ी हुई हैं और पोल वगैरह की। तो मैं भी आपको दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं, ये ऑयल इसके अंदर पड़ा है, बट ऑयल आप देखिएगा बिल्कुल नीचे की तरफ है। जो आप देख रहे हैं साइडों में ब्लैक ब्लैक पट्टी जैसी, ये इसके अंदर हीटर है। ये चारों तरफ इसके हीटर लगे हैं और नीचे ऑयल है। तो वो ऑयल क्या है, ऊपर नहीं चढ़ा। ये थोड़ा सा ही ऑयल इसके अंदर चढ़ रहा है, उसके बाद क्या है, ऑयल नहीं ऊपर जा रहा है। और हमारे पैन के अंदर ऑयल है। ये देखिए, मैंने बाहर के लिए खींच लिया। इसके अंदर नीचे पूरा ऑयल भरा है बट ऊपर ऑयल नहीं चढ़ रहा। ये मशीन क्या है, ऑटोमेटिक है, ये खुद से फ़िल्टर करती है। पहले एक इसकी सीरीज़ थी, उसमें क्या है, मैनुअल था कि आपको बटन दबाएंगे कंप्यूटर में तभी वो फ़िल्टर करती थी। बट ये क्या है, ऑटोमेटिक है, खुद से फ़िल्टर करती है। ये देखिएगा पूरा फुल ऑयल इधर भरा है, बट क्या मशीन ऊपर नहीं खींच रही है। तो मैं आज अब इसके बारे में बताऊँगा आपको। तो अभी जो ऑयल ऊपर पड़ा है वो उसको मैं पहले ड्रेन करूँगा। ये ड्रेन में जाएंगे और ड्रेन का क्या है, ओपन ड्रेन करेंगे। अभी ऑटोमेटिक इससे खुल जाएगा। अभी ये क्या है, ड्रेन आप देख रहे हैं, ये ड्रेन बंद है, बंद पड़ा है ड्रेन। और इधर अभी बटन दबाएंगे तो ड्रेन खुल जाएगा। पहले जो मशीन थी वो हाथ से खोलना पड़ता था ड्रेन, इससे पहले वाली जो सीरीज़ थी। अभी ओपन ड्रेन करेंगे। ये देखिए ड्रेन खुल गया और सारा ऑयल है जो हमारा अभी नीचे चला जाएगा पैन के अंदर। ये गया। अभी हम ड्रेन बंद करते हैं। ड्रेन बंद करने के बाद में क्या है, हम इसको दोबारा से फिल करेंगे, यानी कि फ़िल्टर करने ऊपर के लिए ऑयल चढ़ाएंगे। क्लोज़ कर दिया हमने, क्लोजिंग हो गया ये। अभी क्या है, फिल करना है, फिलअप करना है। ये देखिए पंप ऑन करेंगे। अभी हमारा पंप ऑन हो गया है और ऑयल देखो बहुत स्लो आ रहा है, बस थोड़ा आ रहा है, उसके बाद नहीं आ रहा है। इतना ऑयल आएगा, उसके बाद ऑयल नहीं आएगा। और साउंड बहुत हो रहा है। तो आपने देखा कि हमारा पंप काम कर रहा है, पंप में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट साउंड आ रहा है। तो हम पहले लाइनें चेक करेंगे। ये लाइन है, तो कहीं पे ऐसा लग रहा है कि ब्लॉक है, तो पहले चेक करेंगे लाइन वगैरह, सारी लाइनें खोलेंगे। ये नीचे से हमारी फ़िल्टर के बाद यानी कि पंप के बाद जो आउटलाइन है वो ये है। और इसके पास में आप जो देख रहे हैं एरो वाला, ये नो रिटर्न वाल्व है। तो इसको खोलते हैं और साफ़ करेंगे। तो देखिएगा, मैंने खोल के इसको साफ़ कर दिया और मैंने चलाया था पंप, तो आराम से ऑयल आया है। यहाँ तक हमारा ऑयल आ रहा है, तो मतलब ऊपर कुछ प्रॉब्लम हो रही है जो ऑयल ऊपर नहीं जा रहा है। इधर तक तो काफ़ी अच्छे से ऑयल आ रहा है, मैंने देखा, चलाया, स्पीड से आ रहा है, लाइन भी खुली है। ये इसके अंदर आप देखिए डबल पंप है। इसके अंदर क्या है, 3 पंप हैं। एक मिक्सिंग का पंप है और एक अंदर पैन से लेता है जो हमारा फिलअप करता है। 3 तरह के इसमें पंप हैं। ये हमारे ऊपर के लिए जब निकलता है ऑयल, जब हमारे फ़िल्टरों के नीचे निकलता है, ये जो होल देख रहे हैं आप, ये होल भी ब्लॉक है, क्लियर साफ़ नहीं है। तो अभी इनको साफ़ करा है, अभी और करेंगे साफ़। तो इसके अंदर क्या है, हमारी जो चिकन की ब्रीडिंग वगैरह होती है, जो आटा उसके ऊपर लगा होता है, जो मसाला वगैरह और आटा उस पर चिपका होता है, वो क्या है, थोड़ा थोड़ा आधा इसमें से ऑयल के साथ मिक्स होता है, तो वो उसके अंदर जाके चिपक जाता है। कभी कभी क्या है, ये होल वगैरह बंद हो जाते हैं साइडों से, तो इनको सबको क्लीन करें। अगर कहीं पे भी लाइन ब्लॉक होगी तो फ़िल्टर नहीं चलेगा और इस तरह से आवाज़ होगी पंप में। तो हमारा जो ऑयल है नीचे की तरफ से आएगा, तो बट इस होल के अंदर से निकलेगा। आप ये देख रहे हैं, तो ये भी थोड़ा सा इसके अंदर भी ब्लॉक था, तो सब साफ़ कर दिया गया। ये खोल के कभी भी आपके सामने आई ये प्रॉब्लम, तो आप खोल के इसको चेक कर लें, क्योंकि ज़्यादा बड़ा होल नहीं, आप देख रहे हैं इस तरह से ये बंद हो जाता है।
तो इनको चेक करें। तो अभी अब फील करेंगे हमने क्लीनिंग कर दिया है और ऑन करते हैं अभी इसको। ये पंप ऑन कर दिया, देखिएगा कितनी स्पीड से हमारा जो ऑयल है कितनी स्पीड से चढ़ रहा है। तो पंप हमारा साउंड भी नहीं कर रहा है और एकदम सही से चल रहा है। ये देखिए ऑयल भी अच्छे से आ रहा है। तो इस तरह का प्रोसीजर है फ़िल्टर का। ये पूरा फील होने के बाद ही ये फिर टर्न ऑन होगी मशीन। तो ऑयल पूरा फील होगा उसके बाद ऑन होगी। अभी ये ऐसे ही फील होगा। नीचे से हमारा पैन पूरा फुल है ऑयल से, वो पूरा खींच लेगा। और इसके अंदर सेंसर लगे हुए हैं फिलअप की, आप साइड में देख रहे हैं सारे सेंसर हैं, टेम्परेचर सेंसर, मिक्सिंग सेंसर और इसका लेवल सेंसर। तो आज की वीडियो हमारी हैनी फैनी के ऊपर थी। तो वीडियो आई होप आपको पसंद आई होगी और हेल्पफुल भी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, और अगर आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हम इसी तरह की वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करते हैं। आपको जो मैं वीडियो डाला हूँ हैनी फैनी की, आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं। आपको किसी भी चैनल पे आपको हिंदी में ये वीडियो नहीं मिलेगी, ना ही हिंदी में ना ही उर्दू में। सिर्फ ये इस तरह की वीडियो आपको कुछ मिलेंगी, वो भी इंग्लिश में। आप ट्राई कर सकते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे किसी नए फाइल के साथ। बने रहिए चैनल पे, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए। जाते हुए बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।